क्या तुमने सोचा जब भी हमें भूख लगती है हमारे पेट से गुड़गुड़ गुड़ की आवाज क्यों आने लगती है? मतलब ये आवाज किस चीज की? देखो, हमारे शरीर में चीजें नॉर्मल तरीके से इधर से उधर नहीं जाती। ऐसे कॉन्ट्रेक्शन होके यानी दबाव होके मूवमेंट होके चीजें इधर से उधर जाती है। अब ये आवाज हमारे पेट और इंटेस्टाइन के मूवमेंट यानी हिलने डुलने से आती है और ये आवाज 24 घंटे आती रहती है। पर जब हमारे पेट में खाना होता है तो ये आवाज खाने की वजह से दब जाती है और हमें सुनाई नहीं देती है। पर जब पेट खाली होता है तो पेट में हवा और पानी के अलावा कुछ नहीं होता है। तो जब पेट और इंटेस्टाइन अपना बचा खुचा माल निकाल रहे होते हैं तभी ये मूवमेंट की वजह से आती है। पर अभी हमारा पेट खाली है तो आवाज हमें बहुत जोर से सुनाई देती है। और भाई ये आवाज कभी कभी इतनी तेज हो जाती है कि पता ही नहीं चलता कि आवाज पेट से आई या